अभी जो है मैं दुकान जाने वाला हूँ और मैं आया था खाना खाने के लिए और पुलिस का गाड़ी जा रहा है। इधर से देखिए पूरा इधर में ट्रेन क्रॉस होके गया, अभी उसका गेट जो है लॉक हो गया, नहीं खुल रहा है, इसलिए पूरा जाम हो गया इधर में। सो हे गाइस, गुड इवनिंग। और अभी जो है टाइम हो रहा है 3:30 बजने वाले हैं अभी। तो बहुत दिनों से ब्लॉग नहीं बनाया मैंने, ब्लॉगिंग के लिए टाइम नहीं मिल रहा है, इसलिए मैं नहीं बनाया। और मेरा जो कैमरा है वो जीतू लेके गया है शादी खाने के लिए, तो इसके लिए जो है मैं ब्लॉग नहीं बना पा रहा हूँ और टाइम भी नहीं मिल रहा है। सो हे गाइस, इट्स मी अभिजीत नेहरा और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल अभिजीत ब्लॉग्स में। इधर से देखिए पूरा इधर में ट्रेन क्रॉस होके गया, अभी उसका गेट जो है लॉक हो गया, नहीं खुल रहा है, इसलिए पूरा जाम हो गया इधर में। पूरा देखिए कितना लंबा लाइन लगा है इधर, बहुत दूर तक गाड़ी का लाइन लगा हुआ है, पूरा जाम हो चुका है। और इधर देखिए हम लोग का राजन भैया का 220। जिन भैया इसका क्या बनाना है? इसका टाइमिंग चेन लगाना है। टाइमिंग चेन लगाना है, उसके बाद ब्लॉक भी देखना है। इसका ब्लॉक भी, इसका जो ब्लॉक है ये धुआं मार रहा है मतलब, तो इसके लिए जो है इसको बनाएंगे अभी। तो ब्लॉक तो नहीं बनेगा आज में, क्योंकि इसका रिंग जो होता है पिस्टन रिंग वो नहीं है कि नहीं। तो मालिक ने बोला है गुवाहाटी ऑर्डर देगा। और इधर ये है 220 का कार्बोरेटर, देखिए इसे कहते हैं कार्बोरेटर। ये जो है कार्बोरेटर है, इधर से तेल पास होकर इंजन में जाता है। और ये स्पार्क प्लग है ये वाला, ये जो है इधर से आग निकल रहा बाहर, वो रहा साइलेंसर। और इसका जो है अभी खोलेंगे इधर, तो आपको मैं दिखाता रहूँगा। अभी देखिए कवर खुल रहा है, बहुत जाम हो गया ये, बहुत जाम है ना राजन भैया। और ये जो है देख रहे हैं आप लोग, ये है स्टार्टर कॉइल, इसको एसटी कॉइल भी बोलते हैं इसको। ये करंट सप्लाई करता है, मतलब इधर से जो है आके स्पार्क प्लग में होता है। और पल्सर में 2 स्पार्क प्लग लगता है ना राजन भैया। ये कवर नहीं खुलेगा क्या? थोड़ा ऐसा इंजन को नॉट लेकर करने के बाद खुलेगा। इसको थोड़ा टेढ़ा करना पड़ेगा ना इंजन को, थोड़ा सा टेढ़ा करना पड़ेगा। ये जो आप देख रहे हैं ये कवर जो है पल्सर में खुल जाता है, लेकिन अभी जो है इधर में ये टच हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं कि नहीं, इधर इधर इधर, तो इधर में टच हो रहा है, इसके लिए जो है ये नहीं खुल रहा है। तो इसका पूरा इंजन को जो है अभी टेढ़ा करना पड़ेगा। इधर में जो बोल्ट देख सकते हैं, इधर ये वाला बोल्ट, ये वाला बोल्ट, ये सब खोलना पड़ेगा। फिर इसको थोड़ा इसको उधर टेढ़ा करके उसके बाद जो है इसका टाइमिंग चेन निकलेगा, है कि नहीं राजन भैया। तो राजन भैया इसको खोल रहे हैं, वो अंदर में है टाइमिंग चेन, आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं, ये वाला है टाइमिंग चेन ये। तो अभी इसको खोलना पड़ेगा, अभी राजन भैया इसको खोल रहे हैं धीरे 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 धीरे। ये देखिए इधर में ये वाला घूम रहा है, इसको अभी ये सब पकड़ना पड़ेगा तो अभी खुलेगा। राजन भैया उधर से खोल रहे हैं इसको, उधर से। उधर पूरा जाम लग गया, देखिए वो पुलिस का गाड़ी जा रहा है, वो गया, अभी तक जाम नहीं खुला है। ये पूरा जाम हो गया अभी गेट तो खुल गया, लेकिन ये पूरा जाम है। तो इधर में पूरा जाम हो गया, पूरा दूर तक जाम है, देखिए पूरा जाम, इतना जाम हो गया, पूरा जाम हो गया। और इसका जो है अभी बनाएंगे। इधर जो है बाइक खुल चुका है, इधर देखिए ये खुल गया। और ये है पिस्टन, ये सिलेंडर का मेन है, इधर में ये वाला पिस्टन है। और इधर में आपको दिखाता हूँ मैं, ये वेल्व है, वेल्व, ये वाला वेल्व है। टाइमिंग चेन ये रहा टाइमिंग चेन, लेकिन इधर से नहीं निकल रहा है, क्योंकि ये जो स्लिप देख रहे हैं आप लोग, ये वाला स्लिप, तो इधर में एक स्क्रू रहता है, स्क्रू आपको मैं दिखाता हूँ। इधर ये वाला, इधर स्क्रू जो है वो पूरा अंदर में ख़राब हो गया, आप लोग देख सकते हैं इधर ये ख़राब हो गया। तो इसकी वजह से जो है ये स्लिप जो है वो नहीं निकल रहा है, ये वाला। इधर में है बाइक, और राजन भैया जो है इधर में क्या ढूंढ रहे हो राजन भैया? रिंग दिख रहा है, ये देखिए पिस्टन रिंग ऐसा रहता है, ये रहा पिस्टन रिंग। ये इधर में फोकस हो जाए, हाँ ये रहा पिस्टन रिंग, इसमें पिस्टन में ये रिंग सब लगता है इधर। तो 220 का पल्सर, मतलब इस बाइक का जो है पिस्टन रिंग है कि नहीं वो देख रहे हैं, मैं आप ढूंढ रहा है, क्योंकि इसका जो है पिस्टन रिंग कहीं पे नहीं मिलेगा ऐसा बोला है। सब जगह हम लोग जहाँ से सामान लाते हैं उधर भी पूछा है, तो उधर भी नहीं है बोला है। तो मालिक ने जो है अभी गुवाहाटी में ऑर्डर किया, तो आने में टाइम लगेगा। तो आज कहाँ से लगाएंगे, बार बार इंजन खोलने का मतलब ख़राब हो जाता है,
इसलिए जो है वो मतलब रिंग जो है राजन भैया ढूंढ रहे हैं। तो अभी तो टाइम हो चुका है 2 बज रहे अभी, तो खाना खाने के लिए अभी जाऊंगा मैं। तो आने के बाद वो खोलना पड़ेगा, उसके बाद बनाना पड़ेगा। तो अभी जो है सीधा घर पे आपको मिलता है, ठीक है। तो अभी जो है मैं दुकान जाने वाला हूँ और मैं आया था खाना खाने के लिए। तो बहुत दिनों से जो है ब्लॉग नहीं आया है चैनल पर, तो ये वाला ब्लॉग जो है ये वाला ब्लॉग जो है ये 33 वाला होने वाला, मतलब 33वां ब्लॉग होने वाला है ये। अभी तक 32 ब्लॉग डल चुका है चैनल पे, लेकिन जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं वो कमेंट नहीं करते कहाँ से देख रहे हैं, कैसा लग रहा है। तो कमेंट करने से अच्छा लगता है और लाइक भी, ठीक है। तो चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना और वीडियो में लाइक ज़रूर करना, और अच्छा लगे तो शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों के साथ में। तो अभी मैंने खाना खा लिया और अभी जो टाइम है 3:30 बजने वाले हैं। तो अभी मैं दुकान जाऊंगा और आज का जो ब्लॉग है वो होने वाला है पल्सर 220 का टाइमिंग चेन कैसे चेंज होता है वो वाला। तो ये थोड़ा टेक्निकल मतलब मैकेनिकल जैसा ही होगा आज का ब्लॉग। तो राजन भैया का जो 220 है उसने ख़रीदा है सेकेंड हैंड बाइक, आप लोग जानते हैं। मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं जो मेरे वीडियोज़ देखते हैं तो उन लोगों को पता होगा राजन भैया ने बाइक ख़रीदा है। तो वो वाला बाइक का जो है टाइमिंग चेन थोड़ा ख़राब हो गया, तो उसको चेंज करने वाला है। तो मैं खाना खाने के लिए आया हूँ और उसका पल्सर खोल के आया हूँ अभी। तो जाने के बाद फिर से आपको थोड़ा थोड़ा, अगर फिट नहीं हुआ है तो अभी तक आपको मैं दिखा पाऊँगा, अगर फिट नहीं हुआ है तो, अगर फिट हो गया तो मैं नहीं दिखा पाऊँगा। तो अभी जो है मैं सीधा दुकान जाऊँगा और दुकान में जाके आपको दिखाऊँगा क्या नहीं, ठीक है। तो ब्लॉग पे एंड तक बने रहना और वीडियो में लाइक ज़रूर करना। और एक और बात है कि मेरा जो चैनल है, मेरा चैनल पे 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुका है। तो मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे चैनल पे जो है 100 सब्सक्राइबर्स भी होगा। मैंने तो ऐसे ही स्टार्ट किया था और मेरा जो इंस्पिरेशन है वो है MSK। तो MSK का जो है मैं ब्लॉग देखते देखते मैं भी थोड़ा इंस्पायर होकर मैं भी ट्राई कर रहा हूँ। MSK जितना तो नहीं हो सकता हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत ट्राई कर रहा हूँ। तो उसका तो मोटो ब्लॉगिंग ऐसा है, लेकिन मेरे लिए कहाँ मोटो ब्लॉगिंग हो सकता है। इसलिए मैं जो है फैमिली ब्लॉग बनाता हूँ या फिर फ्रेंड्स, मेरे ब्लॉग में जो फ्रेंड्स हैं वही दिखाता हूँ मैं। तो अभी मेरे चैनल पे 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुका है, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो मैं आप लोगों को दिल से थैंक यू बोलना चाहता हूँ कि मेरा जो चैनल है उस पर 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने के लिए आप लोगों को दिल से बहुत बहुत थैंक यू। और ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मतलब मैं भी आगे बढ़ पाऊँगा। और मतलब ऐसे ही सपोर्ट करने से वीडियो बनाने के लिए जो है इंस्पायर हो सकूँगा। तो मतलब क्या ही बताऊँ, मैंने तो सोचा भी नहीं था कि मेरा 100 सब्सक्राइबर्स भी होगा कभी। तो 100 क्रॉस करके और कुछ है मतलब। तो मैं 100 सब्सक्राइबर्स जो माइलस्टोन है वो वाला कंप्लीट कर लिया मैंने। तो सब आप लोगों की वजह से। तो ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, सपोर्ट करते रहिए और देखते रहिए आप ये ब्लॉग्स। तो सीधा दुकान पे आपको मिलता हूँ, चलिए। सो गाइस अभी जो है दुकान आके पहुँच गया और राजन भैया गया है खाना खाने के लिए। इसको देखिए, तो इसको झाड़ू मारने के लिए दिया है। अभी शाम हो रहा है तो धूप जलाने के लिए, तो इसके लिए जो है अभी वो झाड़ू मारेगा। और बाहर है 220, देखिए इसका हो चुका है। इधर टाइमिंग चेन लग गया, आपको मैं दिखाता हूँ। टाइमिंग चेन अंदर में है, ये देखिए ये वाला जो ये वाला टाइमिंग चेन है। पहले ये वाला हिलता था, इधर हिलता था, अभी नहीं हिल रहा। तो इधर है टाइमिंग चेन, उधर वो नया है, बिहार चला गया दुकान से। इधर देखिए ये आठा दिया गया है इधर में ग्लू। और इधर देखिए ये वाला जो है ये हम लोगों ने काट दिया, इसको इससे काट दिया, इससे काट दिया। मतलब इसमें एक स्क्रू रहता है, ठीक है। तो वो वाला जो है स्क्रू नहीं निकल रहा था, वेल्ड हो गया था, तो इसको काट के निकाला अभी। तो ये सब अभी जाम देना है, ये सब जाम देना पड़ेगा अभी। तो पहले जाम दे लेता हूँ, ठीक है। टाइमिंग चेन जो है वो लग चुका है, तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाया टाइमिंग चेन कैसे लगता है। तो खोलने के टाइम पे आप लोगों ने देखा थोड़ा टाइमिंग चेन कैसा लगा रहता है उसमें। तो खाना खाने के लिए चला गया, इसलिए जो है टाइमिंग चेन कैसे लगाते हैं वो नहीं दिखा पाया आपको। तो आप बहुत बहुत माफ़ी चाहता हूँ। और क्या हुआ कि वीडियो बना रहा था और चार्ज नहीं था मोबाइल में, थोड़ा कम था, इसलिए जो है मैं बैक कैमरा से शूट कर रहा था। इधर मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, मुझे पता ही नहीं था।
तो बाद में जो देखा मैंने तो स्विच ऑफ हो गया। फिर घर में जाके उसको चार्ज किया है और अभी भी जो है इसमें 20% ही चार्ज है। तो 4K में रिकॉर्डिंग करता हूँ, लेकिन ऐप में मैं एडिटिंग करता हूँ तो उसमें 4K नहीं होता, तो उसमें 1080p सपोर्ट करता है, तो इसके लिए जो है क्वालिटी इतना अच्छा नहीं आता। लेकिन रिकॉर्डिंग के टाइम पे बहुत अच्छा आता है, 4K में आता है, लेकिन एडिटिंग के टाइम पे इतना अच्छा नहीं आता। एडिटिंग करने के बाद जब एक्सपोर्ट करता हूँ तब अच्छा नहीं आता। तो ये तो फिटिंग हो चुका है, तो अभी जो है उसको टाइट करना पड़ेगा, नॉट बोल्ट कसना पड़ेगा। तो वो सब करता हूँ। राजन भैया गया है खाने के लिए और मोबाइल जो है उसको चार्ज पे लगा दूँगा। तो आपसे मिलता हूँ थोड़ी देर बाद। सो गाइस, बाइक जो है रेडी हो चुका है और टाइमिंग चलने लग गया है। आपको मैं साउंड सुनाता हूँ तो दिखाता हूँ। अभी राजन भैया बाइक रेडी, तो शाम हो चुका है अभी, और इधर देखिए साउंड इधर इधर देखिए स्मोक निकल रहा है, इधर धुआं निकल रहा है। इसका जो ये सिलेंडर जो है इसको चेंज करना पड़ेगा। इधर में आटा वगैरह दे दिया सब, तो इसके लिए जो है इसको ठीक करना पड़ेगा। ये लाइट देखिए, लाइट ये वाला इधर लाल है और इधर टिप टॉप करता है। तो बाइक रेडी हो चुका है अभी, तो साउंड जो है बहुत अच्छा ही दे रहा है अभी। तो इधर देखिए उधर मालिक खड़ा हुआ है उधर। और राजन भाई हो गया, रस्सी क्या करेगा? हाँ, और एक बाइक है। तो हम लोग दुकान में एक और बाइक था, तो उसको सामने के दुकान में दे दिया था अभी। तो वो वाला बाइक अभी तान के घर लेके जाना पड़ेगा, इसलिए रस्सी ले लिया है। तो आज का जो ब्लॉग है यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए ब्लॉगिंग की सपोर्टिंग और देखते हुए अभी ब्लॉग। तो अभी जो है बाइक खींचना पड़ेगा, इसलिए ब्लॉगिंग नहीं कर पाऊँगा, तो इधर ही ख़त्म करता हूँ। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।